तो फ्रेंड्स, ये अब बीटी मॉड्यूल आपने कभी ना कभी देखा होगा, जिससे हम 2.5 वॉट का 5 वॉट का स्पीकर चला सकते हैं। लेकिन हम आज इससे 10 वॉट का स्पीकर चला के देखने वाले हैं। आप देख लीजिए पहले, 10 वॉट का स्पीकर है, क्या ये फट जाएगा, क्या बीटी मॉड्यूल ख़राब हो जाएगा? तो आज हम इसका एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो पहले हम इसका कनेक्शन कर लिए हैं। करने के बाद मैं आपको ऑडियो सुना देता हूँ। तो मैंने ऑन कर लिया, इसमें ऑन हो गया फ्रेंड्स। अब मैं ऑडियो सुनाता हूँ। बहुत बढ़िया ऑडियो आ रहा है। प्लीज़ लाइक कर देना।